Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to my channel, Science of Life with Dr. Muhammad Yousaf. Today I will discuss the heart valves and heart sounds, some important features of heart valves and heart sounds. But before that, as my routine, one ayah from Holy Quran and its translation. A'udhu billahi minash shaitanir rajeem. Bismillahir rahmanir rahim. Innamat tawbatu 'alallahi lilladhina ya'maluna as-su'a bijahalatin thumma yatubuna min qaribin fa ulaika yatubu Allahu 'alayhim wa kana Allahu 'aliman hakima. ट्रांसलेशन खुद भी कोशिश कर लें, जो भी कुरान पाक आप में से पढ़े खुद ज़रा गौर कर लें, बहुत मुश्किल नहीं होता। इन्नमा बेशक इन्नमा बेशक अत्तौबा तौबा अल्लाह अल्लाह पर अल्लाह लिल्लज़ीना उन लोगों के लिए है यामलूना अमल करते हैं, यामलूना सूआ जो गलती कर बैठते हैं, गुनाह कर बैठते हैं, जहालत से, सुम्मा फिर यतूबूना तौबा करते हैं, ताबा यतूबू तौबा करते हैं वो सारे मिन करीबिन जल्दी तौबा कर लेते हैं, जो ही गुनाह का एहसास हो तौबा कर लेते हैं। फ़उलाइका यतूबुल्लाहु अलैहिम अल्लाह भी इनकी तौबा कबूल करता है। वकान अल्लाहु अलीमन हकीमा बेशक अल्लाह खूब सारी बातों के खबर रखने वाला हकीम मुदाना है। तो एग्जैक्ट ट्रांसलेशन देख लें कि बेशक अल्लाह पर तौबा की कबूलियत का हक उन्हीं लोगों का है जो जहालत से, नादानी से कोई बुरा फेल कर गुजरते हैं और इसके बाद जल्दी तौबा कर लेते हैं। वो जल्दी क्या है, एहसास होते ही कि ये मैंने गलत किया, फ़ौरन तौबा की, अल्लाह से माफ़ी मांग ली जाए, अल्लाह इस तौबा को कबूल करता है। तौबा क्या होती है, दिल से निदामत किया, अल्लाह आई विल नॉट डू इट, मुझे माफ़ कर दे, ये तौबा है, मैं आंदा कभी नहीं करूँगा और बस मैं ना दूँ। तो इसके बाद जल्दी तौबा कर लेते हैं। ऐसे लोगों पर अल्लाह भी तौबा कबूल कर लेता है, अल्लाह अपनी नज़र इनायत से फिर मुतवज्जो हो जाता है। ये यतूबुल्लाह का मतलब है अल्लाह तौबा करता है, अल्लाह लौटाता है, अल्लाह भी अपनी नज़र इनायत से मुतवज्जो हो जाता है। अल्लाह खूब जानने वाला और हिकमत वाला है। अल्लाह पाक हमें इसकी समझ दे। मोमिन का काम है कि गुनाह नहीं करना, हमने अल्लाह की माननी है, रसूल की माननी है। अगर गलती हो जाए तो एहसास होते ही फ़ौरन उस पर तौबा की जाए, अल्लाह माफ़ करने वाला है। So we will discuss heart valves and heart sounds. We know the heart valve. There are 4 valves. AV valves. There are 2 AV valves between atrium and ventricle. Left atrium, left ventricle, mitral valve. Right atrium, right ventricle, tricuspid valve. AV valve, that is left is mitral valve, which is bicuspid valve. There are 2 cusps. So left valve is mitral valve, left atrium AV valve, and right one is the tricuspid. उसके 3 cusps हैं, तो right atrium, left atrium के साथ connected इन वजह से है। एंड देन देयर इज एआर्टिक वेल्व, ये जो अभी हमने कार्डिक साइकिल लास्ट लेक्चर्स में डिस्कस किया। एआर्टिक वेल्व, एआर्टा के बिगिनिंग पर लेफ्ट वेंट्रिकुलर जो ब्लड पुश करता है इनटू द एआर्टा, वो ये एआर्टिक वेल्व वहाँ पे लगा हुआ है। सो इट इज़ आल्सो नोन एज सेमी लूनर ट्राइकस्पिड वेल्व। 3 किस्म के वाच पॉकेट्स, इस किस्म के पॉकेट्स होते हैं, 3 पॉकेट्स। वो जब ब्लड बैक फ्लो करता है तो ये तीनों इसमें खुल के तीनों बंद कर देते हैं, बैक फ्लो इनटू द वेंट्रिकल इज नॉट अलाउड। सो दी सेमी लूनर ट्राइकस्पिड वेल्व। और पल्मोनरी वेल्व भी ऐसा ही है, पल्मोनरी ट्रंक में लगा हुआ है, राइट साइड पे राइट वेंट्रिकल जो पुश करता है, दैट इज सेमी लूनर ट्राइकस्पिड वेल्व। और वेल्व का काम क्या होता है, व्हाट इज वेल्व? दे यूनिडायरेक्शनल फ्लो को इंश्योर करते हैं, बैक फ्लो ऑफ द ब्लड को नहीं करते। यानी जब ये एवी वेल्व जब वेंट्रिकल कंट्रैक्ट करें, ब्लड शुड नॉट गो बैक इनटू द एट्रिया, इनका काम ये है, बैक फ्लो नहीं होना चाहिए। और ये एआर्टिक वेल्व, when the ventricle relax, blood should not come back into the ventricle from the aorta. So aortic valve. और इसी तरह pulmonary valve, it should prevent the backflow of the blood during relaxation of the right ventricle from the pulmonary trunk into the aorta. So unidirectional flow of the blood is ensured. एक साइड पे ब्लड जाना है। अगर ये इनकॉम्पिटेंट हो जाए, रिगर्जिटेशन ऑफ द ब्लड इसमें से होगी, उसको हम आगे जरा कहीं देख लेंगे जब जरूरत पड़ेगी। सो इन वेल्व का ये काम है। ये आप देख लें, दिस इज दी माइट्रल एंड एआर्टिक वेल्व। दिस इज दी, आप देख लें, ये माइट्रल वेल्व है 2 का, ये एआर्टिक वेल्व 3 का वाला है। ये वाच पॉकेट, इस किस्म के वाच पॉकेट्स हैं, इसमें तीनों फिल हो जाते हैं। दिस इज वाच पॉकेट, ये पल्म। तो ये वेल्व है,
तो इट अलाउ द ब्लड टू दिस डायरेक्शन. जब ब्लड इधर प्रेशर ज्यादा होता है दे क्लोज और ये वापस ब्लड नहीं जाने देते. नाउ दिस, ये जो डायग्राम हमने पिछली देखी है इसमें देयर आर पेपिलरी मसल्स एंड कॉडी टेंडनी विच आर कनेक्टिंग these cuts to muscles of the ventricle. ये जरा सा पीछे वापस जा देखें. these are condeny, these are the papillary muscle and वेल जो ये कट्स लगे हुए हैं इनके साथ छोटे छोटे ये धागे लगे हुए हैं जिनको कॉर्ड्स लगी हुई हैं. कॉर्डी टेंडनी, दे आर टेंडनस स्ट्रक्चर्स हैं. तो कॉर्डी टेंडनी लगे हुए हैं कि ये इसलिए कि इन मसल के साथ जुड़े कि ये जब बैक फ्लो ऑफ द ब्लड, ये जब वेल्व जब बंद हो दे शुड नॉट ओपन ऑन द अपोजिट साइड. यहाँ तो वेंटिकुलर प्रेशर इतना ज़्यादा होता है 120 मिलीमीटर ऑफ मर्करी नॉर्मली पैदा होता है. अगर ये सिर्फ फ्लैप ही होते तो दिस हाई प्रेशर कुड ओपन दी वेल्व ऑन दी अपोजिट साइड, ऊपर वाली साइड पे खुल जाता. लेकिन इनके मार्जिन पे ये कॉर्डी टेंडनी लगे हैं. दे क्लोज देयर एंड दे पुश, दे उनको होल्ड करते हैं. दे तो दे डोंट अलाउ दी बैक ओपनिंग ऑफ द ब्लड इनटू द एट्रिया. So the very high pressure in the ventricle cause bulging of the valve into the atria. उसको हमने देखा bulging of the valve पे एट्रिया में वेव भी पैदा हो रही थी. That is the C wave जिसको हमने कहा था. So the causes bulging of the valve into the atria. When the discs of the valves they are attached to the papillary muscle by the caudy tendini, and इनका काम क्या है? The contraction of the papillary muscle, when they also contract, they pull the caudy tendini so that these flaps do not open on the atrial side. So contraction of the papillary muscle prevent the bulging too far into the atria or opening of those cuts into the atria. So damage to the papillary muscle, if these papillary muscles are damaged, ये अगर डैमेज हो जाएं तो ये पुलिंग एक्शन कम हो जाएगा. देन लीकेज ऑफ द ब्लड ड्यूरिंग कंडक्शन में अगर रीगर्जिटेशन जिसको कहते हैं, ब्लड विल रीगर्जिटेट इनटू द एट्रिया ड्यूरिंग कंडक्शन ऑफ द वेंट्रिकल. सम ब्लड विल रीगर्जिटेट ऑन दीजिए. अगर माइट्रल वेल में है तो इसको कहते हैं माइट्रल रीगर्जिटेशन. अगर दूसरी साइड पे ट्राइकस्पिड रीगर्जिटेशन. तो इनका ये काम है. डैमेज टू द पेपिलरी मसल ऑफ द आर्कार्डी टेंडनी में का दी वेल्वुलर इनकॉम्पिटेंस. रीगर्जिटेशन क्यों होगी? वेल्व्स आर इनकॉम्पिटेंट. उनका कॉम्पिटेंसी क्या है? दे शुड नॉट अलाउ. अगर वो अलाउ कर रहे हैं दे आर इनकॉम्पिटेंट. सो दिस इज नोन एज वेल्वुलर इनकॉम्पिटेंस. कॉर्डी टेंडनी डायग्राम फिर दोबारा आ गई है. दीज आर दी कॉर्डी टेंडनी, ये पेपिलरी मसल्स हैं उसके साथ अटैच हैं. सो जी कॉर्डी टेंडनी उसको दूसरी तरफ खुलने से रोकते हैं. ये वेल्व्स को देख लीजिए, वही डायग्राम है. कॉर्डी टेंडनी, राइट एट्रियल वेल्व, एबी वेल्व ट्राइकस्पिड है. ये माइट्रल वेल्व है, बाइकस्पिड है. ये एआर्टिक वेल्व या जो एआर्टिक वेल्व, ये 3 कस्प हैं. वो एआर्टा की तरफ है. जब ये प्रेशर होता है ये बंद हो जाता है. बैक फ्लो इज नॉट अलाउड. तो ये वेल्व्स हैं. इतना हमें इतनी एनाटमी, इसको कहते हैं फिजियोलॉजिकल एनाटमी. जो फिजियोलॉजी समझने के लिए जितना हमें स्ट्रक्चर मालूम हो उसको हम समझने के लिए. अब इस बेस पर ये 4 वेल्व्स हैं. इनका फंक्शन बैक फ्लो को रोकना है, यूनी डायरेक्शनल फ्लो को इंश्योर करना है. तो इसमें हार्ट साउंड्स पैदा होती हैं इन वेल्व के क्लोयर पर. दैट इज 4 हार्ट साउंड्स आर प्रोड्यूस्ड इन व्हेन दीज वेल्व्स ओपन आर क्लोज. उसको बात करते हैं कब. उन 4 साउंड में से आउट ऑफ दोज 4 हार्ट साउंड 2 साउंड्स आर ऑडिबल. ये जो स्टेथोस्कोप से जो हम साउंड ये साउंड सुनते हैं, 2 साउंड्स आर नॉर्मली ऑडिबल, सुन सकते हैं. फर्स्ट हार्ट साउंड, ये पक्का याद रखें, फर्स्ट हार्ट साउंड इज प्रोड्यूस्ड क्लोयर ऑफ द एवी वेल्व. क्लोयर ऑफ एवी वेल्व कार्डिक साइकिल हमने डिस्कस किया है प्रीवियस 2 लेक्चर्स में. क्लोयर ऑफ द एवी वेल्व कब होता है? एट द beginning of the contraction of the ventricle. Ventricular cycle हमने डिस्कस किया है. When the ventricle contract, these mitral valve and the tricuspid valve, AV valve जिनको कहते हैं, both will close. दोनों ventricle contract करते हैं simultaneously. So both AV valve will close. This will produce a sound which is known as first heart sound. इसको हम आगे explain भी करेंगे इंशाल्लाह. Second heart sound is produced क्लोयर ऑफ द एआर्टिक वेल्व एंड पल्मोनरी वेल्व. एआर्टिक वेल्व कब क्लोज होगा? इट इज क्लोज व्हेन द वेंट्रिकल गो इनटू डायस्टली.
जो ही डायस्टली में जाता है, प्रेशर इन द वेंट्रिकल फॉल्स बिलो द एआर्टिक वेल्व, ब्लड वापस आने की कोशिश करता है द एआर्टिक वेल्व क्लोजेस, और राइट साइड पे भी द पल्मोनरी वेल्व क्लोजेस. सो दिस साउंड इज प्रोड्यूस्ड बिकॉज ऑफ द क्लोजर ऑफ दोज टू वेल्व्स, एआर्टिक वेल्व एंड पल्मोनरी वेल्व. दैट्स ऑल. ये दो साउंड हम सुनते हैं. बाकी दो साउंड की भी हम जिक्र करेंगे, बट इंपॉर्टेंट ये दो साउंड हैं जो आप स्टेथोस्कोप पे सुन सकते हैं. बाकी दो साउंड तो हम फोनोकार्डियोग्राम पे रिकॉर्ड कर सकते हैं. थर्ड साउंड कभी कभी सुनाई देती है स्टेथो पर, लेकिन आमतौर पर सुनाई नहीं देती. ये दो साउंड इनको याद रखें. फर्स्ट साउंड इज प्रोड्यूस्ड बिकॉज ऑफ द क्लोजर ऑफ द एवी, क्लोजर नॉट ओपनिंग, क्लोजर ऑफ द एवी वेल विच इज एट द बिगिनिंग ऑफ द सिस्टली, एंड दिस इज second heart sound is produced at the closure of the aortic valve and pulmonary valve. ये कब होती है? Beginning of diastole. So third heart sound is produced because of inrushing of the blood into the ventricle during mid of the diastole. Diastole के दौरान जो filling हो रही है, इसमें blood जो आ रहा है into the ventricle, इसमें से कुछ sound पैदा होती है. वो इतनी ज़्यादा strong नहीं होती, तो इसलिए वो third heart sound होती है. और fourth heart sound is produced inrushing of the blood ड्यू टू द एट्रियल कंट्रैक्शन. एट्रिया जब फाइनल फिलिंग करते हैं ना हार्ट की, उस वक्त ये एक साउंड कभी प्रोड्यूस होती है जो सुनाई नहीं देती फोनोकार्डियोग्राम पे. तो इन रशिंग ऑफ द ब्लड ड्यूरिंग एट्रियल कंट्रैक्शन, एट्रिया कंट्रैक्ट करके ब्लड जो पुश कर रहे हैं इनटू द फाइनल फिलिंग इनटू द वेंट्रिकल, उसमें भी थोड़ी सी साउंड होती है जिसको फोर्थ साउंड कहते हैं. तो ये चार साउंड हैं जिसको हम डिस्कस करने जा रहे हैं. दिस डायग्राम इज शोइंग अस द almost anatomical position of the valve during this position. Valve कहाँ पे है? This is pulmonary area, this is aortic area. हार्ट जो इधर पड़ा हुआ है ना, वो जो पहली शुरू के लेक्चर में डायग्राम, वो एक डायग्राम देखी कि हार्ट की पोजीशन क्या है. तो इस जगह पे aortic area is in the second intercostal space. सेकेंड एआर्टिक एरिया. कौन सा वेल्व की बात करें? एआर्टिक वेल्व की बात कर रहे हैं. एवी वेल्व ने एआर्टा का जो वो कर्व जो एआर्टिक आर्च जा रही है उसके यहाँ पे कहीं उसका होगा ना, वेल्व होगा, दैट इज हेयर. यहाँ पे एआर्टिक आर्च जा रही है उसके बिगिनिंग पर, वेंट्रिकल यहाँ पे पड़ा हुआ है, उसके बिगिनिंग पर एआर्टिक वेल्व यहाँ पे कहीं मौजूद है. तो दैट इज इन दी सेकेंड इंटरकास्टल स्पेस ऑन द राइट साइड ऑफ द चेस्ट. ये स्टर्नम के बिल्कुल मार्जिन पे राइट सेकंड इंटरकास्टल स्पेस. और पल्मोनरी वेल्व उसके साथ ही इधर पड़ा हुआ है, पल्मोनरी ट्रंक, दैट इज द पल्मोनरी एरिया, सेकंड इंटरकास्टल स्पेस ऑन द लेफ्ट साइड ऑफ द स्टर्नम. एंड वो जो दूसरे वेल्व हैं वो ऐसे हार्ट पड़ा हुआ है इधर, वो वेल्व इधर पड़े हुए हैं. दे आर इन द ऑलमोस्ट फोर्थ इंटरकास्टल स्पेस. जो ट्राइकस्पिड वेल्व है वो बिल्कुल मार्जिन के साथ है, स्टर्नम के साथ है, और माइट्रल वेल्व ज़रा लेफ्ट साइड पे थोड़ा सा हट के है. सो दे आर इन दी फोर्थ इंटरकास्टल स्पेस इन दी लेफ्ट साइड ऑफ द वेंट्रिकल नियर दी स्टर्नम. स्टर्नम के साथ ट्राइकस्पिड है और उसके साथ थोड़ा सा मिड क्लेविकुलर लाइन. ये होता है तकरीबन क्लेविकल से एक लाइन वर्टिकल नीचे ड्रा करें, जो एरिया आता है दैट इज द मिड क्लेविकुलर लाइन, उस पर आता है. So these are the four areas where these valves are located. अब इनकी साउंड सुननी है, इनकी साउंड सुननी है. फर्स्ट हार्ट साउंड इज प्रोड्यूस्ड बिकॉज ऑफ क्लोजर ऑफ दीज टू वेल्व्स. फर्स्ट हार्ट साउंड इज प्रोड्यूस्ड बिकॉज ऑफ क्लोजर ऑफ द एवी वेल्व्स, माइट्रल वेल्व एंड ट्राइकस, ये इन पे होता है. तो फर्स्ट हार्ट साउंड इनके पास, तो यहाँ पे कहीं स्टेथो रखेंगे ना, फोर्थ इंटरकास्टल फिफ्थ इंटरकास्टल स्पेस में यहाँ पे कहीं रखेंगे स्टेथोस्कोप, तो ये बेस्ट ऑडिबल होगी. और ये दोनों, ये चूंकि ऊपर सेकंड इंटरकास्टल स्पेस में हर जगह सुनाई देती हैं, लेकिन अच्छी सुनाई देंगी इफ यू प्लेस द स्टेथोस्कोप इन द सेकंड इंटरकास्टल स्पेस ऑन द राइट और लेफ्ट साइड ऑफ द स्टर्नम. तो ये एरियाज हैं, वेल्वुलर एरियाज मार्क्ड ऑन द चेस्ट सरफेस पर, कहाँ पे स्टेथोस्कोप रख के हमने हार्ट साउंड सुन. ये कार्डियोसाइकिल वो ओपनिंग एंड क्लोजर ऑफ द वेल्व, हमें पता है कि एआर्टिक वेल्व ओपनिंग पे शुरू होती है. Opening of the aortic valve and opening of the pulmonary valve will produce the second heart sound, and opening of the AV valve will cause opening of the AV valve will cause the first heart sound production. ये इसलिए डायग्राम आ गई है. नाउ हार्ट साउंड को एक्सप्लेन करते हैं. फर्स्ट हार्ट साउंड जैसे हमने कहा, इट इज प्रोड्यूस्ड ड्यू टू द क्लोजर ऑफ द AV valve. पहले हमने कहा, अब इसके क्लोज होने पे साउंड क्यों पैदा हुई है? ये खुद भी वाइब्रेट कर रहे हैं.
So vibration set up in the walls of the ventricle and adjacent major vessels. ये सारा एरियन को यूं करके करते हैं, देयर इज वाइब्रेशन. इस वाइब्रेशन से जो साउंड पैदा होती है, दैट इज फर्स्ट हार्ट साउंड. वेसल अराउंड द हार्ट बाय द सडन क्लोजर ऑफ द एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व, माइट्रल वाल्व एंड ट्राइकस्पिड वाल्व. इस वजह से इनको हम कहते हैं. अब यहाँ पे आप ये बात नोट करें, दो वाल्व क्लोज हो रहे हैं. अगर दोनों वाल्व इकट्ठे क्लोज होंगे तो एक साउंड होगी. अगर उनमें जरा सा भी फर्क होगा साउंड में तो इट मे स्प्लिट. फर्स्ट हार्ट साउंड में स्प्लिट, इसी तरह सेकंड हार्ट साउंड में स्प्लिट, क्योंकि वो भी दो वाल्व से हो रही है. तो ये दोनों इकट्ठे बंद होते हैं, सिमल्टेनियस क्लोजर. ये आप देखें ना, इट इज द बिगिनिंग ऑफ द सिस्टली. बिगिनिंग ऑफ द सिस्टली यहाँ पे हो रही है, तो यहाँ पे माइट्रल वाल्व इज क्लोजिंग. सो देयर इज प्रोडक्शन ऑफ द फर्स्ट हार्ट साउंड. ये पैदा हो रही है. दिस इज बीइंग रिकॉर्डेड. फोनोकार्डियोग्राम हमने डायग्राम में देखा था, इसको वापस देख लें. दिस इज बिगिनिंग ऑफ द कंट्रैक्शन. वो ग्रीन कर्व यहाँ पे शुरू हो रही है. हेयर बिगिनिंग ऑफ द वेंट्रिकुलर कंट्रैक्शन हो रही है. वेंट्रिकुलर कंट्रैक्ट कर रहा है. दिस इज माइट्रल वाल्व इज क्लोजिंग एंड दिस इज प्रोड्यूसिंग. दिस साउंड इज बीइंग प्रोड्यूस्ड. फर्स्ट हार्ट साउंड इज बीइंग प्रोड्यूस्ड. नाउ ड्यूरेशन इसकी कितनी है? 0.14 सेकेंड और 0.15 सेकेंड से इतनी ड्यूरेशन है. नाउ इट इज सॉफ्ट एंड लो पिच. आप जब सुनेंगे इसको गौर से सुनेंगे, इट इज सॉफ्ट एंड लो पिच. इसको कहते हैं लाइक अ साउंड लुब. और जो दूसरी साउंड होगी उसको कहते हैं डुप. वो हाई फ्रिक्वेंसी है, उसकी फ्रिक्वेंसी ज़्यादा है. मैं बोलता हूँ ये दोनों साउंड को आमतौर पर हम कहते हैं लुब. इसको फर्स्ट हार्ट साउंड को कहते हैं, सेकंड साउंड को कहते हैं डुप. डुप पी से डुप, ज़रा उसकी फ्रिक्वेंसी ज़्यादा है. लुब डुप, लुब डुप, लुब डुप. These are the two sounds. गैप भी इनमें ज़्यादा आगे बात करेंगे. So like saying the word lub, this is the soft and low pitch sound. And frequency is 25 to 45 hertz. ये academic interest की है इसकी sound की. And can be heard easily with the help of the stethoscope. Here कहाँ पे हम place करेंगे? In the fifth intercostal space. फर्स्ट हार्ट साउंड जैसे मैंने कहा इट इज हार्ट हेयर, क्योंकि ये दोनों वाल्व यहाँ पे फिफ्थ और फोर्थ इंटरकास्टल स्पेस में हम तो रखेंगे, ये सुनाई देगी. सो फर्स्ट हार्ट साउंड क्लोजर ऑफ द एवी वाल्व पे सुनाई देती है. इट इज सॉफ्ट साउंड लाइक लुब. सेकंड हार्ट साउंड प्रोड्यूस्ड बाय द वाइब्रेशन प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग द क्लोजर ऑफ द सेमिलुनर वाल्व, एआर्टिक वाल्व एंड पल्मोनरी वाल्व. and the vibrations at vessels and the wall of the ventricle etc. ये सारे वाइब्रेट करेंगे, साउंड पैदा होगी. So this is the ये जगह, that is duration is 0.1 second and frequency is 50 hertz. उसके मुकाबले में ये ज़्यादा फ्रीक्वेंसी है, इसकी पिच ज़्यादा है. फ्रीक्वेंसी पिच इज़ द फंक्शन ऑफ फ्रीक्वेंसी. फ्रीक्वेंसी जितनी ज़्यादा होगी पिच उस साउंड की ज़्यादा होगी. तो इसकी 50 हर्ट्ज है फ्रीक्वेंसी, तो इसकी पिच भी ज़्यादा होगी. क्वालिटी लाउड एंड शार्प एज कंपेयर टू लुब. इट इज डुप, दैट वाज लुब, दिस इज डुप, लुब डुप. ऐसे साउंड प्रोड्यूस होती है. तो लाइक सेइंग वर्ड लुब डुप. फर्स्ट हार्ट साउंड एंड सेकंड हार्ट साउंड. फर्स्ट हार्ट साउंड इज प्रोड्यूस एट द बिगिनिंग ऑफ द सिस्टली. सिस्टली की ड्यूरेशन 0.3 सेकेंड है और उसके बाद डायस्टली शुरू हो जाती है. तो ये 0.3 सेकंड का फर्क होगा फर्स्ट और सेकंड के दरमियान. लुप और डुप के दरमियान 0.3 सेकंड का फर्क होगा. सेकंड हार्ट साउंड प्रोड्यूस होगी और फिर डायस्टली होगी. डायस्टली के बाद दोबारा सिस्टली होगी. तो ये गैप विल बी 0.5 सेकंड. तो इसलिए सेकंड साउंड और फर्स्ट के दरमियान गैप ज़्यादा है और फर्स्ट और सेकंड के दरमियान गैप थोड़ा है. दैट्स वाई ये जो मैं बोल रहा हूँ इसको आप देखें, लुब और डुप के दरमियान मैं गैप थोड़ा पैदा कर रहा हूँ साउंड प्रोड्यूस करते हुए, और डुप और लुब के दूसरी साउंड के दरमियान गैप ज़्यादा. लुब डुप, लुब डुप, लुब डुप, लाइक दैट. सो दिस लाइक सेइंग द हाई फ्रिक्वेंसी डुप साउंड. टू कंपोनेंट्स, इसकी भी दो कंपोनेंट्स हैं. दो वेल्व क्लोज होते हैं, एआर्टिक एंड पल्मोनिक. पल्मोनरी वेल्व के क्लोज होने से अगर इनमें ज़रा सा गैप हो इट मे स्प्लिट. समटाइम इट दिस साउंड में बी स्प्लिट. अगर एआर्टिक वेल्व और पल्मोनरी वेल्व के क्लोजर पे ज़रा टाइम का फ़र्क हो तो ये डुप जो है डुटुप हो जाता है, इसको स्प्लिट हो जाता है. आगे आप क्लिनिकल क्लासेस में पढ़ेंगे. सो दिस इज बेस्ट हार्ट इन द सेकंड इंटरकास्टल स्पेस. वो हमने पहले देखा था, ये यहाँ पे पैदा हो रही है, दोनों वेल्व यहाँ पे मौजूद है. सो इट इज हार्ट हेयर इन द सेकंड इंटरकास्टल स्पेस. तो दिस इज सेकंड साउंड. ये वो डायग्राम में, काली साइकिल वाली डायग्राम में वो ऊपर देखने हैं, ऊपर दोबारा मैं कर रहा हूँ, वो रेड एरो आ रहा है, क्लोज द एआर्टिक वेल्व क्लोज हो रहा है, तो उस वजह से पैदा हो रहा है. सो सेकंड हार्ट साउंड इज बीइंग प्रोड्यूस्ड.
Third heart sound, more inrushing of the blood, produced by the vibration in the wall of the ventricle, set up by the inrushing of the blood from the atria into the ventricle during middle of the, वो जो कंटिन्यू फ्लो हो रहा है ब्लड, उसमें थोड़ी सी वाइब्रेशन पैदा हो रही है, साउंड पैदा हो रही है, इतनी ज़्यादा नहीं है, तो इसलिए ये फीलिंग जो हो रही है दिस टाइम, दिस फीलिंग, उस दौरान जो ब्लड आ रहा है, थर्ड हार्ट साउंड पैदा हो रही है, लेकिन ये सुनाई नहीं देती, क्वाइट वीक सॉफ्ट रंबलिंग साउंड, वेरी लो पिच, डिफिकल्ट टू हियर, इसको स्टेथो पे गौर करने से भी का बाद, लेकिन यूजुअली रिकॉर्डेड इन दी फोनोकार्डियोग्राम, ये जो रिकॉर्डिंग है फोनोकार्डियोग्राम में इस पे रिकॉर्ड हो जाती है, तो कैन बी हार्ड बाय स्टेथोस्कोप इन सम इंडिविजुअल, कभी कभी ये सुनाई देती है। सो थर्ड हार्ट साउंड आमतौर पर कोई फर्स्ट एंड सेकंड लूप डूप भी आप सुनते रहते हैं। फोर्थ हार्ट साउंड प्रोड्यूस बाय दी, इट इज ओनली रिकॉर्डेबल, और सुनाई नहीं देती, तो रिकॉर्डेबल ओनली इन दी फोनोकार्डियोग्राम जस्ट बिफोर दी फर्स्ट हार्ट साउंड, फर्स्ट हार्ट साउंड से ज़रा सा पहले आती है, क्यों आती है, दिस इज हेयर, फर्स्ट हार्ट साउंड से ज़रा सा पहले आ रही है, दैट इज, ये क्यों आ रही है, कैन नेवर बी हार्ड बाय द स्टेथोस्कोप, वेरी लो फ्रीक्वेंसी, 20 हर्ट्ज की जो इसकी फ्रीक्वेंसी है, सो प्रोड्यूस बाय द वाइब्रेशन ड्यू टू द इनरश ऑफ द ब्लड वेंट्रिकल, जो एट्रिया कंट्रैक्ट करके ब्लड पुश कर रहा है, उस दौरान थोड़ा सा साउंड पैदा हो रही है, इनरश ऑफ द ब्लड इन द वेंट्रिकल व्हेन एट्रिया फाइनली कंट्रैक्ट, वो जो पुश कर रहे हैं ब्लड, उसमें थोड़ी सी साउंड पैदा हो सकती है, तो उस पर फोर्थ हार्ट साउंड। सो दीज आर दी फोर्थ हार्ट साउंड, ये चार साउंड सुनते हम दो ही हैं। आखिरी हम बात कर ले मरमर्स की, एडिड साउंड, ये तो नॉर्मल हार्ट साउंड है, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ भी नॉर्मल ही हैं, वो जो रिकॉर्ड होती हैं, लेकिन अगर एबनॉर्मल हार्ट साउंड प्रोड्यूस हो रही हो, इनके अलावा कोई और आवाज़ आ रही हो स्टेथो पर हार्ट में से पैदा होती हुई, so abnormal sound produced due to the intracardiac और समटाइम एक्स्ट्रा कार्डियक भी होते हैं, इंट्राकार्डियक पैथोलॉजी आर कॉल्ड मर्मर्स, आउटसाइड दी जब उसको फंक्शनल मर्मर कहते हैं, हार्ट वाली जो होती हैं उनको मर्मर बोलते हैं। तो ये इसको हम देखते हैं कि ये मर्मर कैसे पैदा होते हैं। मर्मर्स ड्यू टू दी पैथोलॉजी आउटसाइड द हार्ट दे आर नोन एज फंक्शनल मर्मर। कोई और डिजीज कहीं और पे हैं तो यहाँ पे साउंड आ रही है तो उनको फंक्शनल मर्मर कहते हैं। हार्ट की अपनी पैथोलॉजी पे जो मर्मर पैदा होते हैं इस डायग्राम में है, ये आप क्लिनिकल क्लासेस में ज़्यादा डिटेल में देखेंगे, लेकिन हमने कार्डियक साइकिल वी हैव डिस्कस्ड द कार्डियक साइकिल, उसकी नॉलेज की बेस पर हम वी कैन सी के साउंड कैसे पैदा हो रही है। नाउ दी मैकेनिज्म टर्बुलेंट फ्लो, साउंड कोई भी क्यों पैदा होगी जब ब्लड फ्लो विल बी टर्बुलेंट, जो क्लोजर पर भी थोड़ी टर्बुलेशन पैदा होती है, टर्बुलेंस पैदा होती है, तो दैट काजेज द प्रोड्यूस। अगर किसी और वजह से टर्बुलेंस हो ब्लड में, ये जो हम ब्लड प्रेशर रिकॉर्ड करते हुए जो साउंड सुनते हैं वो भी टर्बुलेंट साउंड होती है। ब्लड का फ्लो टर्बुलेंट हो तो उसको कहते हैं टर्बुलेंस, को हम इंशाल्लाह सर्कुलेशन में डिस्कस भी करेंगे टर्बुलेंस होती क्या है। तो टर्बुलेंस, वैसे आपको वर्ड टर्बुलेंस का माना इंग्लिश में मीनिंग तो आती है। दो टाइप्स ऑफ मर्मर कौन से हैं, ये हमारे कार्डियक साइकिल की दो फेजेस हैं। वन इज सिस्टली, दैट इज फर्स्ट हार्ट साउंड और सेकंड हार्ट साउंड के दरमियान जो गैप है दैट इज सिस्टली। लुप टुप मैंने कहा था, दिस इज लुप, दिस इज डुप, इनके दरमियान जो शॉर्ट गैप है दैट इज सिस्टली। अगर सिस्टली के दौरान कोई साउंड आ रही है, जैसे ये आ रही है, ये भी आ रही है, ये भी आ रही है, ये जो तीन साउंड इसमें दिखाई हुई है, अभी इसको डिस्कस करते हैं। तो ये सिस्टलिक, तो इनको कहेंगे टाइप्स विल बी सिस्टोलिक मर्मर, उसको सिस्टोलिक मर्मर कहते हैं। इफ इट इज इन द सिस्टोलिक पीरियड, लुप के बाद अगर कोई साउंड आ रही है, लुप और डुप के दरमियान कोई साउंड आ रही है तो दैट इज सिस्टोलिक मर्मर। अगर डुप और लुप के दरमियान जो लॉन्ग गैप है दैट इज डायस्टली, दिस इज नॉर्मल, देयर इज नो साउंड, थर्ड हार्ट साउंड है जो सुनाई नहीं देती, देयर इज नो साउंड हियर नॉर्मली। लेकिन अगर उस दौरान में यहाँ पे कोई साउंड आ रही है, जैसे ये एक डिजीज है जिसमें ये साउंड आ रही है, ये साउंड की रिकॉर्डिंग है, वाइब्रेशन रिकॉर्ड हो रही है, तो ये साउंड जो है दिस इज डायस्टोलिक, ये भी आल्सो डायस्टोलिक है। तो ये सिस्टोलिक और डायस्टोलिक है। बस इस डायग्राम को यहीं पे मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। ये नॉर्मल है, फर्स्ट हार्ट साउंड, सेकंड हार्ट साउंड, लुप डुप लुप लुप डुप लुप, ये देखिए लंबे गैप के बाद दोबारा लुप आएगी, दिस इज नॉर्मल। दे लिखा हुआ एआर्टिक स्टेनोसिस, व्हाट इज दैट? एआर्टिक वाल्व इज नैरोड, तो उसमें साउंड कब पैदा होगी? जब इस नैरो वाल्व में ब्लड इज बीइंग पुश्ड। वो कब पुश होगा? सिस्टली के दौरान। वेंट्रिकुलर सिस्टली जब हो रही होगी, इस नैरो वाल्व में, वाल्व खराब हो गया है, ये नैरो हो गया है, स्टीनोज
एआर्टिक स्टेनोसिस। इस नैरो वेल्व से जब वेंट्रिकल ब्लड पुश करेगा तो ये नैरो है ना, पतला, तो दिस विल टर्बुलेंस पैदा होगी। तो एआर्टिक वेल्व कंट्रक्शन पूरी सिस्टली के दौरान जब ये वेंट्रिकल इज कंट्रैक्टिंग, इट इज पुशिंग द ब्लड थ्रू द नैरो वेल्व और साउंड पैदा हो रही है। दिस इज द एआर्टिक स्टेनोसिस। ये अगली बात लिखिए, एआर्टिक रिगर्जिटेशन। व्हाट इज दैट? इनकॉम्पिटेंट, यानी ब्लड फ्लो वापस आता है इनटू द वेंट्रिकल। वो कब आता है? डायस्टली के दौरान। व्हेन इट वेंट्रिकल गोज इनटू द डायस्टली, एआर्टा और वेंट्रिकल के दरमियान जो वेल्व है इनकॉम्पिटेंट है, ब्लड विल फ्लो बैक। तो कब फ्लो बैक होगा? ड्यूरिंग डायस्टली। सो एआर्टिक रिगर्जिटेशन में ये उसमें साउंड पैदा होगी इन दी डायस्टली। और ये दरमियान में माइट्रल रिगर्जिटेशन क्या है? माइट्रल वेल्व अलाउ कर रहा है ब्लड इनटू द एट्रिया, वो इनकॉम्पिटेंट है। वो कब रिगर्जिटेट करेगा? ड्यूरिंग कंट्रैक्शन ऑफ द वेंट्रिकल। तो ये साउंड पैदा हो रही है ड्यूरिंग कंट्रैक्शन ऑफ द वेंट्रिकल, सिस्टली के दौरान में। और ये माइट्रल स्टेनोसिस में डायस्टली के दौरान में। माइट्रल स्टेनोसिस, माइट्रल वेल्व क्लोज, तंग है, तो उसमें ब्लड कब मुश्किल से जा रहा होगा? डायस्टली के दौरान मुश्किल से जा रहा होगा। तो मिड डायस्टोलिक मर्मर को कहते हैं, क्लिनिकल क्लासेस में कहेंगे माइट्रल स्टेनोसिस में डायस्टोलिक मर्मर है। और ये एक मर्मर है पेटेंट डक्टस आर्टरियोसिस, ये शायद आपको आइडिया हो। फीटस में देर इज कनेक्शन बिटवीन दी पल्मोनरी ट्रंक एंड दी एआर्टा, जिसको डक्टस आर्टरियोसिस कहते हैं। वो पैदाइश के बाद बंद हो जाता है। अगर वो बंद ना हो तो वो फिर उसकी कॉम्प्लिकेशन हम आगे कहीं डिस्कस करेंगे। तो उसकी वजह से जो साउंड पैदा होती है पूरे कार्डियक साइकिल में, सिस्टली के दौरान भी मरमर है, डायस्टली के दौरान भी मरमर है, तो पता ही नहीं चलता। फर्स्ट सेकंड आर्ट साउंड एंड मरमर सारे मिक्स होते हैं। तो दीज आर दी मरमर्स। इसको आपकी किताब की डायग्राम है, इसलिए मैंने एक्सप्लेन कर दिया है। आपकी किताब का मतलब है गाइडन की डायग्राम है। आमतौर पर वी रिकमेंड के गाइडन पढ़ें, हमारे अंडर ग्रेजुएट स्टूडेंट्स गाइडन को पढ़ें, तो उस वजह से है। तो ये देखिए सिस्टोलिक एंड डायस्टोलिक, ये डायस्टोलिक मरमर हैं, ये सिस्टोलिक मरमर हैं। तो थैंक यू वेरी मच। हम नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह ये स्पेशल एक्साइटेटरी एंड कंडक्टिंग सिस्टम ऑफ द हार्ट हम शुरू करेंगे ईसीजी से पहले। और ये नेक्स्ट हमारा लेक्चर ये होगा इंशाल्लाह ताला। तो फिर आपको कह देते हैं, इसको सब्सक्राइब भी कर दें, दूसरों के साथ शेयर भी कर दें। और होप टू सी यू इन नेक्स्ट वीडियो। थैंक यू वेरी मच।